तो ये पीआर पैकेज मुझे औरा क्राफ्ट की तरफ से रिसीव हुआ है। इन्होंने अपना एक एवरीडे फेस वॉश भिजवाया है मुझे, जो कि 100% नेचुरल है। और बाकी आप यहाँ पे रीड कर सकते हैं अट्रैक्शन वगैरह, और बहुत ही ज़्यादा क्यूट पैकेजिंग में है। इंग्रेडिएंट्स भी आप इसके यहाँ पे सारे रीड कर सकते हैं, इसमें क्या क्या यूज़ किया गया है। और इसको मैं आपको ओपन करके दिखाती हूँ। सो ये इस तरह से पंप बोतल में आता है। 120 ml की इसकी बोतल है, और इजी टू यूज़ है। पंप करें और इसको यूज़ करें, और पैकेजिंग इज़ रियली वेरी नाइस, और प्रोडक्ट भी इनकी काफ़ी अच्छी होती हैं। सो पेज मैंने ट्रैक कर लिया है। इफ़ यू वांट टू ऑर्डर, गो एंड विजिट दिस पेज, और वहाँ पे आपको स्किन केयर के काफ़ी प्रोडक्ट्स मिल जाएंगी, सीरम्स वगैरह भी। सो मस्ट चेक आउट देयर पेज। थैंक यू सो मच जी भेजने के लिए। अल्लाह हाफिज़।